फ्रेंड्स, ये तो हम सबको पता है कि हम अपनी आंखें खुली रखकर छींक नहीं सकते हैं। और ये भी शायद बहुत लोगों को पता होगी कि जब हम छींकते हैं तो 1 सेकंड के लिए हमारा दिल रुक जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि अगर आप बहुत ज़्यादा ज़ोर से छींकोगे तो आपकी रिब केज में फ्रैक्चर आ सकता है? या आपको पता है कि अगर आप अपनी छींक को दबाने की कोशिश करोगे तो आपके दिमाग की नस फट सकती है, जिससे आपकी मौत भी हो सकती है। लेकिन इसमें कोई डरने की बात नहीं है, क्योंकि ये बहुत रेयर केस में होता है। इसलिए आप आराम से सीखिएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।